दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं रेस्पिरा सिरप के बारे में। दोस्तों रेस्पिरा सिरप खांसी के इलाज में दी जाने वाली सबसे बेस्ट दवा है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें एब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, इक्विवेलेंट टू सल्बुटामोल 1 mg और गुइफेंसिन 50 mg पाए जाते हैं। इसका जो कलर है वो सनसेट येलो होता है। फ्रेंड्स, रेस्पिरा एक्सपेक्टोरेंट लिक्विड का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके। यह नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है। फ्रेंड्स, यह 50 ml में आता है। यूज़ करने से पहले अच्छे से हिलाकर इसका यूज़ करें और इसकी जो डोसेज है दोस्तों वो बताते हैं हम आपको कि वह डॉक्टर की सलाह के अनुसार आपको करना है और आप इसे खाना खाने से पहले या बाद में भी ले सकते हैं। थैंक यू।